Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना आसुची बड़ लघुचाप एसबू अंचल बर्षिब एने सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग सेपटे बढ़ुची पारद काली चलिबो पूरा ओडिशा जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोंदे पूर्व कभी भी सब्सक्राइब करनाती तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज 40 डिग्री उपर राज्यर 6 सहर पारद प्रथम थर पर 40 टपिला राजधानी ताते 43 डिग्री सहित झारसुगुड़ा सबुठ उत्तप्त सहर भाव उभा होची सेपटे आगामी 3 दिन जाए कलबल कर ताते 31 तारिख पर्यंत हिट वेव जारी कला आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र 50 डिग्री अतिक्रम करें तापमात्रा आसंता 24 घंटे संबलपुर झारसुगुड़ा हिट वेव पर येलो वार्निंग जारी कर आसंता काली कलाहांडी बलांगीर सोनपुर बौद्ध संबलपुर झारसुगुड़ा प्रबल ताती अनुभूत हेब पाणीपाग को नहीं पुणी बड़ खबर पुणी मिल आश्वस्ति एवं विदाय नहीं कालबैशाखी अनेक स्थान में देखा मिलता कालबैशाखीर कराल रूप केउठी बड़ बड़ गछ उपुड़ी पड़ा तो आउ केउठी घर भांगी पड़ा कालबैशाखीर कराल रूप मनरू लिभि नथिबा बेले एवं पुणी पाणीपाग को नहीं पुणी बड़ अपडेट देछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विभाग तेज बंगोपसागर घूर्णिबलय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र आकलन अनुसार बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि होवार संभावना रही तेबे केबे घूर्णिबलय सृष्टि होब संभावना रही जानिबा तेज भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र आकलन अनुसार एप्रिल 5 किंवा 6 तारिख में बंगोपसागर घूर्णिबलय सृष्टि होवार संभावना रही एप्रिल प्रथम सप्ताह बंगोपसागर अवपात सृष्टि होवार संभावना रही दक्षिण चीन सागर एक सिस्टम अवशिष्टांश 3 किंवा 4 एप्रिल बेलू बंगोपसागर घूर्णिबलय किंवा लघुचापर रूप नहीं पारे यार गतिपथ और तीव्रतार सठिक आकलन परवर्ती समय बोली सूचना देछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तेज बर्तमान सुधा घूर्णिबलय सृष्टि होगा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर एवं स्पष्ट सूचना दि जाए ना कारण संभाव्य घूर्णिबलय सृष्टि होगा आहरी अनेक दिन बाकी रही तेणु एबेठारु घूर्णिबलयर स्थिति नहीं एबेठारु आकलन करने मुस्किल हेब आउ 2 ରୁ 3 दिन मध्य घूर्णिबलय सृष्टि होगा नहीं स्पष्ट सूचना मिल तेज संभाव्य घूर्णिबलयर गति और तीव्रता केते रहिबो और यार प्रभाव राज्य में पड़ो कि नहीं ताहा एबेठारु आकलन करने संभवपर नुहे बोली कहिछि पाणीपाग विभाग।